दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सर्दी, खांसी, जुकाम और या ठंडी लग गई है उसका एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही बेहतरीन उपाय। दोस्तों, सर्दियों का जैसे मौसम चल रहा है तो सर्दी, जुकाम, खांसी या ठंडी लग जाना एक बहुत ही आम बात है। जरा सी लापरवाही से हमें ठंडी लग सकती है, खांसी, सर्दी, जुकाम हो सकता है। दोस्तों, यदि हमें इन सारी चीज़ों की शिकायत है तो इसमें आप ये काम कर सकते हैं। सिर्फ आपको चाहिए केसर और दूध। सुबह सुबह और शाम एक पाव दूध लें और उसमें 4 से 5 पत्तियां केसर की लें और उसको गर्म दूध में डालकर 10 मिनट के लिए या 6-7 मिनट के लिए उसको रख दें, ताकि वो केसर की पत्तियां उस दूध के अंदर अच्छे से घुल सकें। दोस्तों, उसमें फिर मिश्री आप मिलाएं टेस्ट के अनुसार और उसको सुबह और शाम सेवन करें उसका। यदि बच्चों को खांसी, जुकाम और इस तरह की शिकायत है तो उसमें 2 पत्तियां केसर की लें और दूध उतना मात्रा में लें जितना वो बच्चा पी सकता है उतने, और इसी तरह मिश्री मिलाकर उसको भी देना है सुबह शाम। 2 या 3 दिन के इस्तेमाल से ही बच्चे को या बड़ों को इससे बिल्कुल फ़ायदा होगा और सर्दी, खांसी, जुकाम इससे निजात मिल जाएगी, इससे फ़ायदा हो जाएगा। बच्चों के लिए एक काम और करें कि 8 से 10 पत्तियां केसर के लें और उसको पानी के साथ मिलाकर बारीक पीस लें और उस पानी को बच्चे के माथे पर और उसके छाती के ऊपर हल्का सा लेप कर दें। उस पानी को, केसर के पानी को लगा दें। इससे बच्चों को जल्दी इससे राहत मिलेगी। खांसी और जुकाम, सर्दी से राहत जल्दी मिल जाएगी। दोस्तों, इसमें परहेज करना है, ठंडी चीज़ें ना लें, तली हुई चीज़ें या खट्टी वस्तुएं ना लें और जंक फूड से बचें। बस इसमें यही परहेज है दोस्तों, और 2-3 दिन के अंदर अंदर आप इन सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हम जल्दी ही फिर लौटेंगे कुछ और नए मर्ज और उनके आसान से उपाय के साथ। यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी ही कर लीजिए, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियोस सबसे पहले। हम जल्दी फिर लौटते हैं। टिल देन, बाय बाय एंड टेक केयर।